ये जो पैर टेढ़े हो रखे हैं, इसको सही करने का ये तरीका है कि आप अंगूठे को बाहर की ओर पुश करें इस तरीके से। 3-4 बार आप ऐसे दिन में रिपीट करें, 8 से 10 रिपीटेशन आप करेंगे, धीरे धीरे अंगूठे की शेप बाहर की तरफ हो जाएगी। ठीक है, और उसके बाद एक क्रैक जरूर निकालें इसका। इसी तरीके से दूसरी तरफ रिपीट कीजिए। अपना अंगूठा आपने इधर साइड बोन पे रखना है, फिंगर से आपने अंगूठे को बाहर की तरफ पुश करना है। डन।